हेलो दोस्तों, मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अमित भदाना के साउंड इफ़ेक्ट कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो पहले आपको क्रोम में जाना है। क्रोम में जाने के बाद आपको ऊपर लिखना है अमित भदाना साउंड इफ़ेक्ट। इसमें आपको लिखना है अमित भदाना साउंड इफ़ेक्ट। इस पर आपको जाना है, अमित भदाना साउंड इफ़ेक्ट है। इस पर जाने के बाद आपको ऊपर जाना है। ऊपर जाने के बाद आपको इस पर जाना है अमित भदाना साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड 320 kbps MP3 पे जाना है। इस पर जाने के बाद अब ये देखिए अमित भदाना के सारे साउंड इफ़ेक्ट आ चुके हैं। अब आपको इनमें से मैं एक साउंड इफ़ेक्ट सुना देता हूँ। ये वाला सुन लीजिए। ये साउंड इफ़ेक्ट अमित भदाना का है। हाउ टू डाउनलोड साउंड इफ़ेक्ट लाइक अमित भदाना। ये आ रहा है, आपको साउंड इफ़ेक्ट चल रहा है। देखिए दोस्तों, ये आ गया साउंड इफ़ेक्ट। आप यहाँ से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं अमित भदाना के ऑल साउंड इफ़ेक्ट। आज के लिए इतना ही। ओके, बाय बाय।